गर्मी की दोपहर थी। एक छोटा बच्चा अपने आंगन में खेल रहा था। तभी उसने देखा कि एक नन्ही चिड़िया पेड़ से गिर गई है और उसके पंख में चोट लगी है। बच्चा घबराया, लेकिन उसने चिड़िया को अपने हाथों में उठा लिया और प्यार से घर ले आया। उसने कपड़े का एक छोटा सा टुकड़ा फाड़कर चिड़िया के पंख पर बांध दिया। रोज दूध की बूंदें और दाने खिलाता। धीरे धीरे चिड़िया की ताकत लौटने लगी। कुछ दिनों बाद चिड़िया फिर से उड़ सकने लगी। जिस दिन चिड़िया उड़कर आकाश में गई, बच्चा उसे देखता ही रह गया।